तो आज मैं ट्राई करने वाला हूँ चीज़ी वड़ा पाव, क्योंकि ये इंडिया की पॉपुलर डिशों में आती है और अब ये पाकिस्तान में भी मिलना शुरू हो गई। तो मैंने सोचा क्यों ना ट्राई की जाए। तो सबसे पहले मैं गया था इनकी पहली ब्रांच पे। इन लोगों ने बोला कि दूसरी ब्रांच पे जाके ऑर्डर देना पड़ेगा, तो मैं आया इनकी दूसरी ब्रांच पे और मैंने अपना ऑर्डर दे दिया। तो यहाँ की जो ऑनर थी वो मुझे अंदर जाने से मना करी थी, तो मजबूरन मैंने बाहर से वीडियो बना ली और इन लोगों ने मेरी पूरी वीडियो ही खराब कर दी, क्योंकि इन लोगों ने पैक कर दिया था वड़ा पाव। एक तो चीज़ इतनी कम डाली गई और ना ही मेल्ट किया गया। इस बात पे मुझे बहुत गुस्सा है। तो मैंने बोला चलो खैर अब ट्राई करके ही देखते क्या ये टेस्टफुल है। तो जब मैंने इसका फर्स्ट बाइट लिया तो यार ये मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा। सामने ऑनर बैठी हुई थी, मैंने बोला उनके सामने थोड़ी बहुत तारीफ कर ही देता हूँ। तो मेरे कैमरामैन को गुस्सा आ जाता क्योंकि उसको भी पसंद नहीं आता, और मैंने इसके दिए थे 370 रुपीज़। तो मुझे तो मज़ा नहीं है। तुम लोग सब्सक्राइब करो। चलो टाटा बाय बाय।